ठंडा ठंडा पानी है, मज़े का। मैं कहती हूँ सुकून ही आ गया, मज़ा ही आ गया। बस अचानक घर बैठे आज ख्याल आया कि क्यों ना कोई सैर व तफरीह की जाए। तो मैंने सोचा खेतों में जाते हैं। काफ़ी दिन हो गए थे, बल्कि महीने ही हो गए मुझे तो खेतों में गए हुए। तो इसलिए आज हम खेतों में आए हैं और मैंने कहा कुछ मज़े मज़े का ब्लॉग बनाया जाए जो मैं आप सबको दिखाऊं कि ये मेरे हरे भरे खेत हैं और ये हम बैठे हैं, ठंडा ठंडा पानी है, मज़े का। मैंने देखा यानी कि अच्छे तरीके से बैठकर एंजॉय कर कर हम जाएंगे। इसलिए बस ठंडे ठंडे पानी में हमने मज़ा ही मज़ा, बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है। हो सुकून ही सुकून है यहाँ तो। बिल्कुल ये हरे हरे खेत हैं मज़े के, और ये ठंडा ठंडा पानी है। मेरा गांव, मेरा देहात मुझे बहुत प्यारा है। गांव की ज़िंदगी सुकून भरी, बिल्कुल सुकून ही सुकून है। यहाँ ठंडा पानी है। मैं कहती हूँ इतना ज़्यादा सुकून था, इतना ज़्यादा सुकून था ना, दिल ही नहीं कर रहा था। ये देखिए पानी जा रहा है मेरे खेतों को। ये हमने यानी कि खेत वगैरह मूंजी वगैरह लगाई हुई है। तो ये फसल इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़िंदगी तंदुरुस्ती रखे तो तैयार हो जाएगी बहुत जल्दी। बस 2 माह में, 3 माह में तैयार हो जाएगी। तो पानी लगाया हुआ था, मैंने कहा क्यों ना खेतों में जाएं और अच्छा सा ब्लॉग भी बनाएं और सैर व तफरीह भी हो जाएगी। ये देख लीजिए, ये ख़तरनाक काम है, ये ख़तरनाक काम है। उसके बाद मैंने कहा देखते हैं ठंडा पानी इतना ज़्यादा, ये मज़ा ही मज़ा। मैं कहती हूँ लोग कहते हैं यानी कि गांव देहात की ज़िंदगी इतनी ज़्यादा मज़े की है ना, इतनी मज़े की है। आप भी ज़रूर जाएं और अच्छे तरीके से इंजॉय करें, ठीक है। यही दिन होते हैं बस। तो इस तरह मैंने कहा खेत भी देखते रहना, ये सारी हमारी फसल है। तो ये यानी कि ना बहुत अच्छे तरीके से। उसके बाद ठंडे ठंडे पानी के साथ बस दिल किया कि ब्लॉग छोटा सा बनाकर आपको भी दिखाऊं कि कैसे मज़े कर रहे हैं, ठीक है। मैं नहीं चाहती कि यूट्यूब फैमिली से कोई चुप कर हम काम करें या यूट्यूब फैमिली को हम ना दिखाएं। तो हरे भरे खेत, ठंडा ठंडा पानी और आप सब मेरे साथ हैं, तो मज़े ही मज़े हो रहे हैं बस। तो और सुनाइए भाई, आप सब खैरियत से? आप कब जा रहे हैं ठंडे ठंडे पानी में नहाने के लिए? ठीक है। तो माशाल्लाह से हरियाली ही हरियाली है, हर साइड पर हरियाली हरियाली है। तो आप देखेंगे ब्लॉग तो आपको भी अच्छा लगेगा। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना है और अच्छे अच्छे कमेंट्स करने हैं। वीडियो फुल देखकर अच्छा सा कमेंट करना है आपने, ठीक है। दरमियान में से हटकर आपने बिल्कुल भी नहीं कमेंट करना। ये देखिए पानी अस्सलाम कहाँ से आ रहा वालेकुम। है और और कहाँ सुनाइए जा रहा है। एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। और आज हम आए हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी है भाई, बहुत ज़्यादा गर्मी है। और हमने कहा कि हम क्यों ना कुछ सैर के लिए जाएं और कुछ आपको नया नया दिखाएं। ये देखें भाई, आज हम आ गए हैं खेतों में और ऐसे ऐसे गांव देहात की है ये जिंदगी, चल रही है रवां दवां, ये रवां दवां चल रही है, ठीक है। बहुत मज़ा आ रहा है भाई, आगे और बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। वीडियो नहीं छोड़नी आपने। इसी तरह देखिए आप, अब हम यहाँ पर जाएंगे, अब हम यहाँ पर जाएंगे। आपने देखा पीछे हमने मंजर कितने ज़्यादा छोड़े हैं। और ये देखिए भाई, ये है मेरे गांव देहात की ज़िंदगी, प्यारी प्यारी, अच्छी अच्छी। नहीं भाई नहीं, कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। इसी तरह हम चलते जाएंगे। बैटरी वाले क्वेश्चन
फिर हम खेतों से आकर मैंने जल्दी जल्दी से आज क्या बना रही हूँ ये तो आप आगे आगे देखेंगे कि मैं क्या बना रही हूँ, देखेंगे तो पता चलेगा। फिर मैंने कहा क्यों ना कुछ अच्छा सा बनाकर खाया जाए। जब ठंडे ठंडे पानी में नहाकर आए तो बड़े मज़े के साथ मैंने आकर चूल्हा जलाया। चूल्हा जलाकर जल्दी जल्दी मैंने प्याज काटा और जल्दी जल्दी मैंने कहा कुछ बनाया जाए और खाया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा सैर व तफरी के बाद भूख लग गई थी हमें। तो मैंने जल्दी जल्दी प्याज यानी कि ऊपर रख दिया और मिसाले वगैरह साइड से बनाने लग गई। तो इसके बाद यानी कि बहुत मज़ा आने वाला है वीडियो में, आगे आगे देखिए। बहुत मज़े की वीडियो, बहुत फुल देखकर अच्छा सा कमेंट करना और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना है, ठीक है। आपने मुझे बताना है कि आपने हमें कहाँ से देखा और मज़े मज़े का कमेंट्स किया, ठीक है। तो इसके बाद बस जल्दी जल्दी, बहुत जल्दी थी कि जल्दी जल्दी ये तैयार हो जाए। ये तो आगे आगे आप देखेंगे ना, कुछ स्पेशल बन रहा है, कुछ अच्छा और मज़ेदार सा बन रहा है। तो मैंने आग काफ़ी तेज़ चलाई, काफ़ी तेज़ चलाई, ठीक है। मुझे यानी कि ना बहुत मेहनत की है भाई हमने ब्लॉग बनाने में, और आप सबकी सपोर्ट चाहिए मुझे। आप मेरी सपोर्ट करेंगे तब ही तो मज़े मज़े के ब्लॉग आएंगे आपके सामने। तो आग आग देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ चल रही है और प्याज ऊपर यानी कि हो रहा है। जब जल्दी हो ना तो काम भी बस आस्ता स्लो होने लग जाता है, और जब जल्दी ना हो तो मैं कहती हूँ काम भी इतनी जल्दी ख़त्म हो जाता है। ये देख रहे हैं आग काफ़ी मैंने जला दी। ये है मेरे गांव देहात की ज़िंदगी, और ये अच्छा अच्छा प्यारा म्यारा सा माहौल है आपके सामने। तो मैंने जल्दी जल्दी, बस काफ़ी जल्दी है, मुझे काफ़ी जल्दी है, लेकिन भूख लगी हुई है सबको और मुझे भी। तो क्या स्पेशल बन रहा है आप मुझे बताएंगे ये वीडियो देखकर। तो इसके बाद चिकन आ गया भाई, तो मुर्गी, तो इसके बाद यानी कि मैंने गोश्त वगैरह धोकर रख लिया साइड पर। जल्दी जल्दी मैंने कहा जितनी जल्दी हो सके सब कुछ तैयार हो जाए। तो मेरी फैमिली, ये मसाला वगैरह मैंने साइड पे तैयार किया। ये मेरा प्याज हो गया है ब्राउन ब्राउन सा। तो इसके बाद मैंने पानी डाल दिया, पानी डाल के जल्दी जल्दी हल्दी डाली, और फिर मैंने मिर्ची वगैरह जो भी डालना था मैंने जल्दी जल्दी डाला। बस आज तो जल्दी है कि सब कुछ जल्दी से बन जाए और हम सब मिलकर खा लें। तो इसके बाद जल्दी जल्दी मैंने इसमें सारे मसाले डाल दिए हैं। मैं आपको बार बार यही कहती हूँ कि वीडियो को फुल देखा करें, प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को फुल देखना है आपने। तो इसके बाद मैंने मसाला बना के रखा हुआ था, हरी मिर्चें थी और लहसुन वगैरह, धनिया था, अदरक थी, ये सब मैंने इसके बीच में करके रखा हुआ था, और ये सब कुछ अब बीच में डाल दिया है मैंने। आग देख रहे हैं काफ़ी तेज़ चल रही है, काफ़ी तेज़। तो इंशाल्लाह जल्दी तैयार हो जाएगा और आप सब मेरे साथ मिलकर खाएंगे बैठ के। तो चमचा हिलाए जा रही थी, चमचा हिलाए जा रही थी कि जल्दी जल्दी तैयार हो जाए। तो मैं खेतों में गई, मुझे बहुत मज़ा आया, बहुत, यानी कि मेरी थकावट सब उतर गई जो घर का काम मैंने किया था। तो फिर आके मैंने दोपहर को यानी कि ये सब किया। गर्मी महसूस ही नहीं हो रही, इतना ठंडा और प्यारा पानी था ना, बहुत मुझे मज़ा आया। तो देसी वीडियो देखने का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, आप सब ज़रूर देखा करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें। तो अच्छे अच्छे मशवरे भी दिया करें। फिर मैंने इसमें चिकन डाल दिया, मैंने कहा जल्दी जल्दी चिकन इसके अंदर जाए और जल्दी जल्दी ये तैयार हो जाए। तो आप मेरी बातों से सोच रहे होंगे कि बहुत जल्दी है मुझे। जी बिल्कुल बहुत जल्दी है। तो काम तो करना ही है, लेट हो या जल्दी, इसलिए मैं कहती हूँ जल्दी जल्दी काम करके मैं वीडियो आपके सामने ले आऊँ, आपको भी दिखाऊँ कि क्या हो रहा है यूट्यूब फैमिली। मैं आपसे कुछ नहीं छुपाना चाहती। बहुत मज़े की स्पेशल सालन आज ना, यानी कि बनेगा सालन। उसके बाद ये देख रहे हैं मैंने ना बस जल्दी जल्दी सब कुछ करने की तैयारी की हुई है, और इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा। और आपने बताना है कि कैसी वीडियो लगी आपको।
और आपने कितनी देखी है मुझे ये भी बताना है कि फुल वॉच की है कि नहीं। उसके बाद फुल वॉच कर लिए ज़रूर मेरी वीडियो, ठीक है। उसके बाद जल्दी जल्दी मैंने हरा धनिया थोड़ा सा बीच में डाला। मैंने कहा अच्छी अच्छी खुशबू आएगी और अच्छा सा सालन तैयार हो जाएगा। तो ये हरा धनिया मैंने काट लिया है। हरा धनिया इसके अंदर डाल दूंगी और फिर मज़े का ये सालन बनेगा। बिल्कुल आसान सी रेसिपी मैंने तैयार की, आसान तरीके से मैंने सालन बनाया। कोई ऐसा मैंने नहीं तरीका किया कि कोई मुश्किल हो जाए। क्योंकि ना अच्छे अच्छे कमेंट्स करने से ना दिल को एक हौसला अफजाई हो जाती है कि मेरे देखने वाले मेरे दिल हौसला अफजाई कर रहे हैं, मेरी हौसला अफजाई कर रहे हैं और मेरा साथ दे रहे हैं। आप लोगों का साथ बस मेरे लिए सुकून का बाइस है। तो बादल छाए हुए हैं लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो भाई जल्दी जल्दी बस देख रहे हैं। फिर मैंने हरा धनिया इसके अंदर डाल दिया। बहुत जल्दी कर रही हूँ लेकिन फिर भी क्या करें भाई, सपोर्ट चाहिए मुझे, आप सबकी सपोर्ट चाहिए। तो यानी कि ना पता नहीं, कहते नहीं जितनी जल्दी हो उतनी लेट हो जाती है। रेसिपी तैयार हो रही है, बस तैयार हो रही है अच्छे तरीके से। तो आप सब मेरा काफ़ी साथ दे रहे हैं और मेरी सपोर्ट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जी, जो जो सपोर्ट कर रहे हैं, जो जो मेरी फुल वीडियो देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा शुक्रिया जी। सदा खुश रहें, आबाद रहें, मेरी यही दुआ है। ये छोटी छोटी खुशियाँ ही हैं जो दूसरों को देने से खुद को भी खुशियाँ मिलती हैं। उसके बाद मैंने कहा जल्दी जल्दी रोटी बना लेते हैं। सालन तो इधर साइड पर तैयार हो गया। उसके बाद मैंने कहा रोटी बना लेते हैं। तो रोटी बनानी शुरू कर दी, जल्दी जल्दी आग जलाई मैंने। तो रोटी बना के फिर जल्दी जल्दी मैंने कहा अब बस पेश कर दी जाए रोटी सबको। तो आपने मुझे ज़रूर बताना है